सेशेल्स तोता या सेशेल्स द्वीप तोता सिटाकुला वार्डी तोते की एक विलुप्त प्रजाति है जो हिंद महासागर में सेशेल्स के लिए स्थानिक था। 1867 में ब्रिटिश पक्षी विज्ञानी एडवर्ड न्यूटन द्वारा इसे वैज्ञानिक रूप से पैलेओर्निस वार्डी नाम दिया गया था। विशिष्ट नाम ब्रिटिश सिविल कमिश्नर स्विनबर्न वार्ड का सम्मान करता है, जिन्होंने उन नमूनों की खरीद की जो विवरण का आधार बने। यह माहे, सिलहूट और संभवतः प्रालिन द्वीपों पर पाया गया था। आज त्वचा के 10 नमूने मौजूद हैं, लेकिन कोई कंकाल नहीं। हालांकि बाद में इसे जीनस सिटाकुला में स्थानांतरित कर दिया गया। आनुवंशिक अध्ययनों ने कुछ शोधकर्ताओं को यह सुझाव देने के लिए प्रेरित किया है कि इसे एशिया के निकट संबंधी अलेक्जेंड्रिन पैराकीट के साथ एक बहाल पैलेओर्निस में होना चाहिए।